मेरा नाम है डॉक्टर ताज मोहम्मद और मैं बेसिकली एक चेस्ट फिजिशियन हूँ, लेकिन मैं एज ए फैमिली फिजिशियन हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ और अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में हेल्थ के शोबे से वाबस्ता हूँ। मैंने 30 साल से ज़्यादा अरसे तक गवर्नमेंट हेल्थ डिपार्टमेंट में जॉब की है और मैं प्राइवेट प्रैक्टिस में जो है एज ए फैमिली फिजिशियन, लेकिन ख़ास तौर पर एज ए चेस्ट फिजिशियन के तौर पे मैं अपनी प्रैक्टिस करता हूँ। मेरा नाम है डॉक्टर ताज मोहम्मद और इस वीडियो में मैं खांसी के मुख्तलिफ़ शरबत जो कि मार्केट में अवेलेबल हैं और जो हमारे लोग बेदरेग इस्तेमाल करते हैं उसके बारे में बताऊंगा, क्योंकि आजकल सर्दी का मौसम है और सर्दी के इस मौसम में तकरीबन खुश्क मौसम की वजह से गला ख़राब होता है, सीना ख़राब होता है, खांसी होती है, सोर थ्रोट होता है और नज़ला ज़ुकाम होता है। तो हम क्या करते हैं कि मेडिकल स्टोर से खांसी के शरबत लेकर हम इस्तेमाल करते हैं। तो हमें जो है खांसी के शरबत के सिर्फ नाम से वाकिफ़ियत होती है और बाज़ जो नॉन क्वालिफाइड लोग होते हैं वो क्या करते हैं कि उनको खांसी के शरबत का न फार्मूला पता होता है, न उनकी डोज़ का पता होता है, बल्कि वो क्या करते रहते हैं कि वो जो खांसी का शरबत उनको नाम हो, याद हो, तो वो जो है इस्तेमाल करना शुरू करते हैं। हमें इस मौसम में अपने सीने के अमराज के बारे में, अपने गले के अमराज के बारे में या मुख्तलिफ़ बीमारियों में जो खांसी होती है उसके बारे में जो खांसी का शरबत हम इस्तेमाल करते हैं उसमें बड़ी एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि खांसी का शरबत अगर हम डॉक्टर के मशवरे के बग़ैर इस्तेमाल करें तो उससे बहुत ज़्यादा नुकसानात हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर बाज़ खांसी के शरबत होते हैं उसमें उससे गुनूदगी होती है, उससे सर के चक्कर आना शुरू हो जाते हैं, उससे मुंह खुश्क होना शुरू हो जाता है, मतली आती है, उल्टी आती है, मैदे पे बोझ होता है, जी मतलाता है और बाज़ औक़ात उस खांसी के शरबत से पेट भी नरम हो जाता है। बाज़ खांसी के शरबत ऐसे होते हैं कि उसमें ऐसे इंग्रेडिएंट होते हैं जिनसे दिल की रफ्तार जो होती है वो ज़्यादा हो जाती है, मरीज़ को पाल्पिटेशन होती है। हालांकि मरीज़ों को उनको शरबतों के से अफाक़त तो कम होता है, लेकिन जो उनको दिल की धड़कन जो होती है, जो दिन की पाल्पिटेशन होती है, तो वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देह साबित होता है। तो इसलिए जो खांसी का हर शरबत जो है वो डॉक्टर के मशवरे के बग़ैर नहीं लेना चाहिए, क्योंकि बजाय फ़ायदे के नुकसान उल्टाना पड़ता है। इस सिलसिले में मैं एक बात पे ज़रूर जोर दूंगा, वो है जो छोटे बच्चे होते हैं, 5-6 माह के छोटे बच्चे होते हैं, उन बच्चों में खांसी के लिए, चेस्ट इन्फेक्शन के लिए खांसी का शरबत जो है वो बहुत एहतियात से इस्तेमाल करना चाहिए। मुकम्मल डोज़ जो कि डॉक्टर प्रिस्क्राइब करे वो देना चाहिए, मुकर्रर मिक़दार के साथ देना चाहिए और मुकर्रर टाइम पे देना चाहिए, क्योंकि ऐसे बच्चों के जो बड़े सेंसिटिव होते हैं तो थोड़ी सी भी खांसी की शरबत की ज़्यादती जो होती है वो साइड इफ़ेक्ट पैदा कर सकती है। इसके साथ बूढ़े लोग जो होते हैं तो उन लोगों को भी बड़ी एहतियात के साथ खांसी के शरबत जो है प्रिस्क्राइब करनी चाहिए, क्योंकि उनके दिल कमज़ोर होते हैं, उनके जिगर कमज़ोर होता है, उनके गुर्दे कमज़ोर होते हैं और बाज़ औक़ात जो होते हैं, बाज़ लोग दमे के मरीज़ होते हैं, ब्लड प्रेशर के मरीज़ होते हैं, शुगर के मरीज़ होते हैं। तो ऐसे लोगों में जो है खांसी के शरबत जो है बड़े एहतियात के साथ प्रिस्क्राइब करनी चाहिए और बड़े एहतियात के साथ इस्तेमाल करने चाहिए। इसके साथ मैं एक और चीज़ पे दूंगा, खांसी के शरबत पे फार्मूला लिखा होता है, उस फार्मूले पे पूरी तवज्जो देनी चाहिए। जो हामला औरतें होती हैं, जो प्रेग्नेंट औरतें होती हैं, उन औरतों में भी खांसी का शरबत जो है या और बहुत सी दवाइयाँ हैं, उनमें ऐसी दवाइयों का इस्तेमाल बड़े एहतियात से करना चाहिए। इसके साथ वो औरतें जो कि अपने बच्चों को अपने सीने का दूध देती है, ऐसी औरतों में भी खांसी का शरबत हो या दर्द की गोलियां हो या एंटीबायोटिक हो, तो ऐसे मरीज़ों में भी खांसी के शरबत स्पेशली जो है बड़े एहतियात के साथ प्रिस्क्राइब करनी चाहिए और इस्तेमाल करना चाहिए। बाज़ औक़ात हम क्या करते हैं कि मरीज़ को खांसी शुरू होती है तो वो मेडिकल स्टोर से कभी खांसी का एक शरबत, कभी खांसी का दूसरा शरबत हम लेते रहते हैं। तो इसमें ये एहतियात करनी चाहिए कि एट ए टाइम जो है आपने खांसी के लिए सिर्फ एक शरबत आपने पूरा कोर्स
کورس لینا ہوتا ہے۔ 2-3 اکٹھے کھانسی کے شربت ہرگز نہیں لینے چاہیے۔ اور بعض اوقات اگر آپ کی کھانسی لمبی ہو جائے، اگر آپ کی کھانسی کا شربت بھی لے رہے ہیں، آپ ڈاکٹر کے پاس وزٹ بھی کر رہے ہیں، آپ اینٹی بایوٹک بھی لے رہے ہیں اور آپ کی کھانسی ٹھیک نہیں ہو رہی ہے، تو پھر ایسی کھانسی کو بڑی اس احتیاط کے ساتھ لینی چاہیے، کیونکہ یہ نمونیا بھی ہو سکتا ہے، یہ دمہ بھی ہو سکتا ہے، یہ ٹی بی بھی ہو سکتی ہے، اور یہ سینے کی اور جو سینے کا کینسر ہے یہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو ایسے چیز پہ ہمیں کھانسی پہ مکمل توجہ دینی چاہیے کہ وہ کھانسی جو کہ اینٹی بایوٹک سے ٹھیک نہ ہو، جو کہ کھانسی کے شربت سے ٹھیک نہ ہو، اور مریض جو ہے وہ بہت احتیاط کرے، تو ایسے مریضوں کو چاہیے کہ کھانسی کے تشخیص کے لیے وہ اپنے فیملی فزیشین سے مشورہ کرے، تاکہ وہ ایکس رے کرے، بلغم کا ٹیسٹ کرے، پھونک کا ٹیسٹ کرے کہ کیا اس کے سینے میں کوئی انڈر لائنگ بڑی وجہ موجود ہے کہ اس کی کھانسی ٹھیک نہیں ہو رہی ہے۔ تو ہمیں سردی کے اس موسم میں یا سردی کے علاوہ کسی بھی موسم میں کھانسی کے شربت جو ہیں وہ بڑے احتیاط سے ہمیں استعمال کرنی چاہیے۔ ان کے ڈوز، ان کے خوراک، عمر اور ایج کے لحاظ سے، وزن کے لحاظ سے دینا چاہیے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، کیونکہ ہمارے لا علمی کی وجہ سے ہمارے یہاں پہ دوائیوں پہ کوئی پابندی نہیں۔ کوئی بھی انسان جو ہے کسی بھی میڈیکل سٹور پہ جا کر کے اینٹی بایوٹک لے سکتا ہے، معدے کی دوائی لے سکتا ہے، دردوں کی گولیاں لے سکتا ہے، کھانسی کا شربت لے سکتا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں بعض اوقات خطرناک ثابت ہوتی ہیں، تو ان چیزوں پہ مکمل توجہ دینی چاہیے، کیونکہ بیرون ملک ترقی یافتہ ممالک میں جو ہے ان چیزوں پہ بڑی پابندی ہوتی ہے۔ درد کی گولیاں ہو، خواہ کھانسی کا شربت ہو، خواہ اینٹی بایوٹک ہو، خواہ اور کوئی دوائی ہو، تو وہ ڈاکٹر کے نسخے کے بغیر کسی کو وہ یہ دوائی نہیں دی جاتی۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جو کہ بعض اوقات بڑی اہمیت کی حامل ہوتی ہیں، ان پہ مکمل توجہ دینی چاہیے۔ اس کے ساتھ ڈاکٹر تاج محمد کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔